यो व्हाट्स अप गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू शॉट। सो आज मैं आपको बताने को 4 जानवर के नाम, तो वो जानवर वहाँ पड़े होंगे तो हम देखते हैं। इनमें से सबसे छोटा जानवर जो है वो है ये, इसका नाम क्या है नहीं पता, इसका नाम है कोआला। तो ये कोआला रहा, कुछ ऐसा दिखता है, ये गाजर खाता है और इसको हम थ्रो कर देंगे। अब तो हमारा सेकंड आता है डॉग। ये पालतू एनिमल तो होता है मगर इसको पालना नहीं चाहिए। इसके गले में बेल्ट बांधी हुई है इन लोगों ने क्योंकि ये एक पेट एनिमल है। तो गाइस ये हो गया डॉग, इसको फेंके। गाइस नेक्स्ट है अजीबोगरीब जानवर। गाइस इसका नाम तो मुझे नहीं पता है क्या चीज़ है, कोई खिलौना ही है। तो इसका नाम मैंने अपनी तरफ से रखा है मून नाइट। तो कैसा लग रहा है गाइस आपको मून नाइट, मुझे बताइएगा। इसका भी थ्रो किया। और लास्ट ये तो आप सबको पता होगा, एक कार्टून का भी कैरेक्टर है और इसका नाम है डक। ये वाली गाइस एक कार्टूनिक कैरेक्टर है और ये है डक।